अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद आसिफ। आप देख रहे हैं आसिफ ब्यूटी टिप्स एंड मेडिसन। तो दोस्तों, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ दिए गए बेल आइकन बटन को प्रेस करें ताकि आपके पास हर नई आने वाली वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों, चलते हैं मेडिसन की तरफ। तो दोस्तों, मैं एक मेडिसन लेकर हाजिर हूँ जिसका नाम है विक्स बाम या विक्स वेपोराम। इसका मेन फंक्शन क्या है? ऐसे बच्चे, बड़े बूढ़े जिनको नज़ला, ज़ुकाम और चेस्ट का मसला है, तो इसका तरीक़ाकार मैं बताता हूँ कैसे इस्तेमाल करनी है। अगर नाक बंद है, इसके ना दो तरीके हैं। एक है सांस के ज़रिए लेना और एक है मसाज करना। विक्स बाम जो है, नाक का अगर बंद हो और खांसी वगैरह, तो उन दोनों में आराम पहुँचाता है। और ज़ुकाम से होने वाले असरात को ख़त्म करता है। तो इसके दो तरीके कौन कौन से हैं? एक है लगाने के लिए, तो सबसे पहले नंबर पर सीने पर लगाने से नाक खुल जाती है। अगर सीने पर लगाओगे तो नाक खुल जाएगी और सांस लेना आसान हो जाएगा। अगर गले पर लगाओगे तो खांसी में आराम पहुंचाएगी। अगर पीठ पर मसाज करोगे तो जिस्म को गर्मी पहुंचाएगी और ज़ुकाम के असरात को ख़त्म करेगी। और दूसरा तरीका है सांस में लेने के लिए। फौरी आराम करने के लिए इसको भाप के ज़रिए, यानी कि पानी गर्म कर लें, एक चाय वाला चम्मच इस बाम का निकालें और उसमें डाल दें, उसकी भाप लें। इससे फौरी आपकी सांस बहाल हो जाएगी और नज़ला ज़ुकाम, खांसी वगैरह ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इसको आग के करीब नहीं लेकर जाना। इसकी जो मेन चीज़ है ना, जो कि नुकसानदेह है, इसको आग के करीब नहीं लेकर जाना। उबलते हुए पानी में भी नहीं डालना। इसको नाक के अंदर नहीं लगाना, नाक के बाहर लगा सकते हैं। तो इससे सर का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश भी ख़त्म हो जाएगी और जिस्म के दर्द भी ख़त्म कर सकती हैं। तो दोस्तों, आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।